गाइस सोन कॉकर तो गंड मकलव मे गंड तो निकरत। अस्सलामु अलैकुम। मे उम्मीद तुम ٲسِو सारी ठीक पट। बो तुम पे चैनल मज वेलकम करा। आज बनाओ इस गंड तो कॉकर। मे त्रो यतस आब वो त्रो अत मज कॉकर। अत खालो ग्राख लिद्रे आबस मज। तुम वो वो त्रो मे लिद्रे आबस मज। अत थोड़ा अत ग्राख पत वालोन पत्थर पत करो फ्राई। तुम रोजो वुचान किथ बनाओ गंड तो कॉकर। वो आय अत लिद्रे आबस मज ग्राख कड़ो नबर। गड़ो प्लेटस मज नबर अके। वो कोड़ी मे नबर अम मज। वो करो तीलस मज फ्राई। वो त्रो मे अत मज तील। वो गो तील गरम। वो त्रो अत मज यह कॉकर। यह करो फ्राई। बने रहे हमारे साथ। मैं आपको दिखाऊंगी मैं कैसे चिकन और प्याज बनाती हूँ। वो त्रो अत मज मे कॉकर। युतान फ्राई गस ओतान निकरा गंड। तुम रोजो वुचान। मकलव मे गंड तो निकरत। तुम रोजो वुचान बह किथ बनाओ यह गंड तो कॉकर। वो मकलो मे चिकन फ्राई करत। वो करो गंड फ्राई। तुम रोजो वुचान। वो त्रो मे यथ मज तील। तील गो गरम। वो त्रो मज गंड। तुम रोजो वुचान। वो त्रो मे गंड गसन ओतम फ्राई। वो त्रो थोड़ा बहुत नून करो ऐड। युतान फ्राई गसन ओतम करो बे कम। तुम रोजो तुम रोजो वुचान बह किथ बनाओ यह कॉकर तो गंड। वो गई गंड फ्राई। वो त्रो थोड़ा बहुत मसाल क्या मसाल ज्यादा खेवान की। मज कॉकर तुम रोजो वुचान किथ बनाओ गंड तो कॉकर। बने रहे हमारे साथ। थोड़ा ये मिर्ची पाउडर। तुम रोजो वुचान किथ मजेदार बनाओ गंड तो कॉकर। वो त्रो बह हल्दी पाउडर थोड़ा सा। वो दमो खलन थोड़ा आब क्या आब जरूरी त्रावन। वो त्रो मे आब। वो कर बह ढक्कन बंद। तो पत हाओ तुम बह लास्टस फाइनल रिजल्ट अमु यह सोन कॉकर तो गंड क्युथ बनो। गाइस सोन कॉकर तो गंड क्युथ बनो। मे उम्मीद तुम यो मोन यह कॉकर तो गंड वारिया ज्यादा पसंद। अद के बिहु रबस हवाल। दुआओं में याद रखना। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।